जी देख तो क्या देखो उसमें काम बहुत तगड़ा है यार का सेक्टर रह चुके हैं यहाँ पे। तीन उन्होंने मिक्स हो गया 3 बंदे सेक्टर 3 में से जो कर रहे हैं। मेरे को ये काम बना लेंगे बीच वाले में बोल रहा हूँ बड़े वाले सही भी है वो तोड़ दिए हैं। हमें बहुत हार्ड है वो। रेगुलर ये तो था।
बहुत फास्ट हो जाएगा। लीडिंग ड्रम बहुत तगड़ा आ रही है, बहुत तगड़ी आवाज़ आ रही है उनकी, अलग ही बनाई दे रही है। बच्चा डांस अलग ही कर रहे हैं यार कुछ। अलग ही, वहाँ तो कुछ और कर रहे थे। मेरे को मुश्किल लग रहा है, कल से बिहार का और करवाओ। अरे कुछ नहीं है यार, जब हो जाएगा तो हो जाता है, ठीक है, पता लगेगा। एक ड्रिल भी करनी पड़ रही है। छः का स्किल मार रहे हैं मतलब। हाँ ये बहुत कॉमेडी है, ये जमाते गुरुजी है। ड्रम की वीडियो ना, ड्रम की, ड्रम देखना है। लीडिंग ड्रम का तो हाथ ही नहीं रुक रहा, बिल्कुल कंटिन्यू हो जा रहा है बंदा वो। ऐसे भाई यहाँ वो यहाँ गाना जो तगड़ा है रे, असम राइफल सॉन्ग है जो। अरे इससे भी पता और है यार सॉन्ग असम राइफल सॉन्ग है। हाँ असम राइफल सॉन्ग है। हाँ
रामपुर रामपुर। नीचे झुकने में ये वाले तो बजाते ही हैं। ये बजाते हैं। इतना लंबा क्यों बजा रहे हैं यार? हो गया यार। हाइट भी सही है वो बजाने के लिए बड़ा। कौन सा बोला खत्म हो जा रहा है वो तो। यहाँ से सिलेक्ट करूँगा एक एक ये दारू दे के बजेगा तो। ये क्या घुमा रहे हैं? टीनर ड्रम। इतनी तेज रोलिंग मार रहे हैं। ये गुरुजी बोलते स्लो करो फास्ट करो, वही कर रहे हैं स्लो फास्ट। हम अफसर के बदनाम दोनों बच्चे ही हैं। इसको ड्रम वाला छोटा ही तो है, वो एकदम यंग है रे वो। हाँ हाँ अभी तो कोर्स कर गया है। कब? अभी कोर्स किया है, इससे पहले परमिशन जी प्लीज प्लीज 3 आ रहे हैं प्लीज 23 पता नहीं जो दिया है क्या